बंधुगण आम प्रकृति माता को किभली अनादर कर एते सुंदर प्रकृति एते सुंदरता या भितर भर्ती ही अच्छी जेभली हमको स्वागत कर एते सुंदर दृश्य को अनुभव करते अरे घर बाहरी आसतु एवं पार्क रे जाई बुली आसतु प्रकृतिर सहित एक ही जातु अनुभव करते ये सुंदर दृश्य केते सुंदर दृश्य आम सजा हो रही आम केवे देखा चेष्टा ही कर बहुत सुंदर सूर्य आगमन रे ए सूर्य तो ए सकाळ बहुत सुंदर देखा देखु आपण मैंने अनुभव करंतु ये सब जिनस बहुत मुक्त कारण साधारण भाव में ये मुक्त जिनस मिलवा कष्टकर